तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं मेरे चैनल टेक गौरव। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में आपको मैं एक सोलर पैनल दिखाने जा रहा हूं जो कि मैंने ऑफलाइन मार्केट से परचेज किया है। तो अगर आप वीडियो पे नए हैं और आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स मैं इस सोलर पैनल की बात कर रहा था। तो फ्रेंड्स ये मैंने ऑफलाइन मार्केट से खाली 40 रुपीज़ में परचेज़ किया है। ये देख सकते हैं, इसके अंदर हमें लाइट भी लगी मिली है और देख सकते हैं ये हमारी घर की नॉर्मल ट्यूबलाइट में भी कितने अच्छा ये लाइट इसमें ग्लो कर रही है। देख सकते हैं, देखिए फ्रेंड्स, और बिल्कुल ही फेक नहीं, देख सकते हैं दोनों तार एकदम प्लस और माइनस में जॉइंट है। और साथ साथ में मेरे पास एक ये मिनी सोलर पैनल है जो कि मैंने कैलकुलेटर के मैंने निकाला था। तो फ्रेंड्स इससे हम मिनी सोलर पैनल कार बना सकते हैं और भी बहुत कुछ में यूज़ कर सकते हैं। पर क्या कहते हैं, इसे हम किसी नॉर्मल बैटरी को चार्ज तो जल्दी नहीं कर सकते। ऐसे ये सोलर पैनल मेरे को ज़्यादा बेस्ट लगा क्योंकि बाकी सोलर पैनल के हिसाब से बहुत बेस्ट है क्योंकि घर की लाइटों में इतना अच्छा बिजली पैदा करता है। तो फ्रेंड्स एक बार मैं आपको इसके वोल्टेज चेक करा देता हूँ, इसमें कितने वोल्टेज आउटपुट आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लाइट में आ चुके हैं, इसके हम वोल्टेज चेक करते हैं। भाई उधर भाई साहब 5 वोल्टेज भाई आउटपुट दे रहा है यार। ये आराम से भाई कोई भी लिथियम आयन बैटरी को चार्ज कर सकता है। इसे छोटे वाले का एक बार देख ले भाई भयंकर 5 वोल्ट चलिए देख सकते हैं, इसमें 3 वोल्टेज आउटपुट आ रहे हैं। ये भी भाई छोटी मोटी बैटरी है, चार्ज कर सकता है लिथियम वाली आराम से। भाई देख सकते हैं ये 12 वोल्ट का डीसी फैन है। हम इसे चला के एक बार देखते हैं चलता है कि नहीं। थोड़ा से नखड़े मार रहा है यार। अरे चल गया भाई। ये भाई देख सकते हैं भाई बिल्कुल फेक नहीं है, 12 वोल्ट लिखा भी है। तो 12 वोल्ट से भाई वर्क करता है। और यहाँ मैंने कोई भी बैटरी कनेक्ट नहीं करी है। देख उल्टा कर दिया तो नहीं चल रहा है, थोड़ा सा हाथ मारना पड़ता है। चल जाएगा भाई, ये भी फैन हमारा चल जाता है। हम इसे आराम से। तो फ्रेंड्स ये हमने सोलर पैनल के वोल्टेज वगैरह चेक करे भाई, अच्छे खासे। इसने 12 वोल्ट के फ़ैन को भी चला दिया था पर थोड़ा सा रुक रहा था, फिर भी इसने चला दिया था। मेरे पास ऐसे करके 2 कैलकुलेटर के भाई फैन ये हैं सोलर पैनल्स, 2 हैं भाई, दोनों सेम कंपनी है भाई। थोड़ा सा डैमेज हो गया है, नहीं तो भाई दोनों एकदम सही वर्क करते हैं। और फ्रेंड्स इस वाले सोलर पैनल से हम लोग इन्हीं सब सोलर पैनल से इस वाले सोलर पैनल से भाई हम ये वाली बैटरी चार्ज कर सकते हैं भाई। ये मस्त है 4 वोल्ट की बैटरी। और ये वाली बैटरी को भी चार्ज कर सकते हैं। ये लिथियम आयन बैटरी 18650 का नंबर है। और ये फ्रेंड्स मेरे पास और भी है, ये फ़ोन वगैरह की बैटरी ये सब। और ये छोटा वाला सोलर पैनल छोटी वाली ब्लूटूथ की बैटरी को चार्ज कर सकता है आराम से। और ये एसिड बैटरी है, ये सोलर पैनल से भी चार्ज कर सकता है। तो फ्रेंड्स आपको कैसी लगी मेरी ये सोलर पैनल वाली वीडियो? अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें,